आपने इंसानों की मूंछों के बारे में तो सुना होगा, लेकिन क्या आपने कभी किसी पक्षी को मूंछें घुमाते देखा है? मिलिए इनका टर्न से। ये कोई आम पक्षी नहीं, ये मूंछों वाला बॉस है। ये पक्षी दक्षिण अमेरिका का रहने वाला है और इसकी मूंछें इसकी पहचान है। और ये मूंछें यूं ही नहीं आती, ये तब आती हैं जब जनाब पूरे 2 साल के हो जाते हैं। मतलब जब बाकी पक्षी पंख फैलाकर इम्प्रेस करने में लगे होते हैं, ये जनाब सिर्फ मूंछें ताव देकर दिल जीत लेते हैं। और मजेदार बात यह है कि इनकी मूंछों की लंबाई जितनी अच्छी, इनका हेल्थ भी उतना अच्छा। यानी यहाँ भी मूंछें हो तो नत्थू लाल जैसी टाइप की बात चलती है। तो अगली बार जब कोई कहे कि मूंछों से कुछ नहीं होता, तो इन्हें इनका टर्न का उदाहरण देकर चुप करा देना।